तो मैं सबको यही बोलना चाहता हूँ भाई लोग, अगर आप कितने भी पीरो हो, बात में मैं मानता हूँ तुम लोग, तुमसे ज्यादा पीरो इस दुनिया के अंदर कोई नहीं है, ये चीज मैं मानता हूँ। ओके, अगर तुम मेरे को मार देते हो या कोई भी प्लेयर को तुम मार देते हो, तो उसके बाद तुमने मार दिया, तुम्हारे ऊपर टैग लग गया, तुम लेजेंड में आते हो भाई, लेजेंड से भी ऊपर चीजों में तुम आते हो। बट कभी भी ये चीज याद रखना, किसी को मारने के बाद इमोट मत दिखाना। अगर तुमने इमोट दिखाया तो हमें क्या लगता है पता है, जो हम मर गए ना, हमको लगता है एक बार के लिए भगवान हमें जिंदा कर दे, इसको पेल के आ जाए बुक्के से, वो भी गन भी ना ले। बट हम गलती से मर गए हैं, हमें तुमने गलती से मार दिया, हम मरते नहीं है किसी के हाथों से। ये चीज हमेशा अपने दिमाग में रखो, अपने आप को प्रो समझने की गलती मत करो, फिर भी हम तुमको प्रो बोल रहे हैं। तो अगर तुम हमको मार देते हो, तुम पीरो हो, बट तुम हमें इमोट नहीं दिखाओगे आज से। ओके भाई लोग, और ये वीडियो 3-4 लोगों को शेयर मारो।